So hey guys, how are you all? This is Shivam Billa back with a new video. So today we are near राला मंडल. हम लोग एक्चुअली जा रहे हैं मोहादी फॉल्स, जो कि अभी बारिश बहुत दिनों बाद बंद हुई है. बहुत दिनों से मैं ट्राई कर रहा था कि व्लॉग बनाऊं, बहुत दिन हो गए. सो बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी, तो अब बहुत दिन बाद बारिश रुकी है. सुबह सुबह हम अभी मॉर्निंग के 8 बज रहे हैं. हम घर से 7 बजे करीब निकल गए थे. बीच में ब्रेकफास्ट वगैरह किया हम लोगों ने, और अभी हम जा रहे हैं मोहादी फॉल्स साइड. तो राला मंडल से इसका रास्ता आगे जाता है, तिनछा फॉल के आगे. मेरे को भी क्लियर नहीं है अभी, मैं गूगल मैप्स पे देखता हूँ, फिर आपको पूरा क्लियर कर दूँगा क्या है. तो वही वहाँ चलते हैं, वहाँ के सीन्स देखते हैं. और अभी हमारे साथ पलाश है, हमारे साथ और कोई भी नहीं है, हम 2 ही लोग आए हैं. कुछ लोग आएंगे शायद कल, और कुछ प्लान हो रहा है, तो हो सकता है हम वहाँ जाए. सो वही, और तब तक आप ड्रोन शॉट्स एंजॉय करो. तो देख सकते हैं आप, रास्ते की कंडीशन बहुत ही टॉप क्लास है. हमको ऐसा घूम फिर के नीचे कूदा फांदी करके ले जाना पड़ता हमारी गाड़ी. इसीलिए हम लोग हमारी धन्नो लेके आए, और हम हमारी 4 व्हीलर नहीं लेके आए. आ चुके हैं, और यहाँ पे हमको लोकल लाइट वगैरह से पता पड़ा कि यहाँ पे गाड़ी आपको एक जगह पार्क करनी पड़ेगी, और उसके बाद आपको पैदल उन लोगों के साथ ही आओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा. वो आपको पूरा एक्सप्लेन वगैरह कर देंगे जो भी है आपको लगेगा. और आपको खुद से जाना है तो आप खुद से भी जा सकते हो, पर बहुत थोड़ा बहुत रिस्की है और आपको समझ नहीं आएगा रास्ता कहाँ जाना है. तो आप यहाँ पे लोकल लाइट्स की मदद लो और जा सकते हो आप डेफिनेटली. अभी मेरे पीछे एक भैया आ जाएंगे तुम्हारे पास. एक भैया आ जाएंगे, ये जो अभी हमारे साथ हेल्प कर रहे हैं हमको, ये आ जाएंगे. ये आपको आपका नाम क्या है? बता दो. देवराज भैया जो अभी हमको हेल्प कर रहे हैं, ये आपको हेल्प कर देंगे. कोई दिक्कत की बात नहीं है, सेफली आप लोग सब कुछ कर सकते हो. और ये जो पीछे आप मेरे देख रहे हो, पूरा तिनछा फॉल का जो वाटर आ रहा है वो है, और इस साइड से जो आ रहा है, एक और साइड से आ रहा है, वो मोहादी फॉल्स का है. मोहादी फॉल को बता दो, और भी बता देगा रास्ते पे. रास्ता आपको पूरा गूगल से आना पड़ेगा, जहाँ तक आना. उसके बाद एक छोटा सा गांव मिलेगा, वहाँ आप किसी भी से भी पूछ सकते हैं. ये भैया आपको मिल जाएंगे, आपको पूरा गाइड करेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है. आपने ड्रोन शॉट्स तो देख ही लिए होंगे. हम लोगों ने अभी ज़्यादा ड्रोन शॉट नहीं ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जीपीएस सिग्नल बहुत लो है. तो उसने हमें इंडिकेट कर दिया कि आप आपकी रिस्क पे ले सकते हो, और कभी भी वाईफाई सिग्नल्स और जीपीएस सिग्नल्स ऑफ हो सकते हैं, तो कहीं से भी गिर पड़ सकता है. तो हम रिस्क नहीं ले रहे हैं, हमने थोड़े बहुत ट्राई करके लिए आपके लिए. तो आई होप आपको बहुत अच्छे लगे होंगे. तो अभी हम लोग और आगे देखते हैं. बहुत बड़ी जगह और बहुत प्यारी जगह है घूमने के लिए. बस एक है कि आपको थोड़ा डर लगता रहेगा मन में कि कोई नहीं दिख रहा है, कुछ भी हो सकता है आपके साथ, एनिमल्स वगैरह कोई भी कुछ भी. पर ऐसा अभी तक तो हमारे साथ कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं हुआ है. बहुत ही बढ़िया लगा हमें. ये कि आप फैमिली और गर्ल्स वगैरह के साथ बहुत रिस्क के साथ आ सकते हो, या आओगे तो आप बहुत बड़े ग्रुप में आओ. अकेले मैं तो नहीं सजेस्ट करूँगा कि आप आओ. तो ये पीछे आप मेरे देख रहे हो मोहादी फॉल्स. इसके 2 रास्ते जाने के, एक उधर से जिधर से हम आए, और एक और है. और आप इसके नीचे भी जा सकते हैं नीचे तक देखने पर. उसके लिए बहुत टाइम लगेगा और बहुत रिस्की मामला है, क्योंकि
एनिमल्स वगैरह भी बहुत सारे यहाँ पे, बंदर बहुत ज़्यादा है और कुछ भी हो सकता है आपके साथ, तो अब वो आप आपकी रिस्क पे जा सकते हैं। यहाँ से आप इंजॉय कर सकते हैं व्यू। इसके बाद हम और आगे जा रहे हैं, तो शॉर्ट्स देख लो फिर अपन आगे चलते हैं। और बहुत सारी फ़ोटो वगैरह खींच ली है, हालत बहुत ख़राब हो चुकी है हमारी, क्योंकि कुछ खाने पीने का यहाँ पे नहीं है। तो आप पानी की बोतल, जैसे हम लेके आए थे, थोड़ा दिमाग है मेरे में, तो मैं ले आया था पानी की बोतल, तो आप भी पानी की बोतल और कुछ खाने का ज़रूर लाए यहाँ पे। सो वही, ओ हियर द फॉल, यहाँ भी आप जा सकते हो, आप आपकी रिस्क पे सब कुछ कर सकते हो। यहाँ पे जा रहेंगे, यहाँ का रास्ते में आपको बताता हूँ, ये यहाँ से इसके साइड से आप नीचे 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 जाओगे तो आप यहाँ पहुँच सकते हो जहाँ से फॉल बहता है। पर फिर आपके साथ कुछ भी हो सकता है, यहाँ कोई रिस्क लेने वाला नहीं है। आप में दिमाग तो ही, आप न्यूज़ तो बहुत पढ़ते ही होंगे। तो वही, कुछ भी हमने मोहादी पूरा कंप्लीट कर लिया, उसके आसपास की जगह थोड़ी देख रहे हैं। सो और आगे चलते हैं, अभी हम एक और जगह देख रहे हैं कुछ वहाँ पे। वहाँ व्यू देखो यार, पीछे कितना प्यारा व्यू है पूरा, मेरे को फॉल वॉल कहीं पे भी नहीं मिला, पीछे व्यू लग रहा है। पीछे आप बैक साइड तक देखोगे तो बहुत बड़ा और बहुत ही प्यारा व्यू, कैमरा उसको डिफाइन नहीं कर सकता। सो दिस इज़ द प्लेस मैन। ये तो वहाँ मोहादी फॉल के वहाँ भी जो हमको अच्छे लगा वो यहाँ के लग रहा है एकदम। ये जो आवाज़ होती है ना, बहुत सुकून देती है। थोड़ा सा वापस पीछे आओगे तो एक लेफ्ट हैंड साइड पर रास्ता कटता है, वहाँ से हमने ढूंढी है। ये पता नहीं इसका नाम वगैरह कुछ है नहीं, पर बहुत ही अच्छी लग रही है। और आप सुन ही सकते हो, और यहाँ से आप डायरेक्ट देखोगे तो डायरेक्ट नीचे खाई। इसके आगे मैं जाऊँगा नहीं, बहुत डिस्टेंस है, पर बहुत प्यारा व्यू है। मैंने इतनी पास से इतना अच्छा व्यू अभी तक तो कहीं नहीं देखा। आप देखते हैं हम आगे जहाँ भी ट्रैवल करेंगे, पर ये तो बेस्ट व्यू है। मतलब कि जहाँ तक नज़र जाएगी ना, वहाँ तक व्यू बहुत तगड़ा है। मांडव पचमढ़ी टाइप का व्यू है। और ये मोहादी, अभी हम रिसेंटली मोहादी फॉल पे नहीं है, ये पता नहीं कोई सा ऐसे ही छोटा मोटा फॉल है, हम लोगों ने ढूंढा, और उसका जो व्यू है मतलब चुम्मा व्यू है। दिन के 2 बज रहे हैं, हम लोग 8 बजे निकले थे, तो थोड़ी भूख वगैरह लगी, तो हम लोग मसाला नेशन करके अपने हाईवे पे ढाबा है, बहुत ही बढ़िया ढाबा है, हम उस पर आए हुए हैं अभी। तो हम लोग लंच वगैरह अभी कंप्लीट करते हैं और फिर मैं बाहर जाके वीडियो एंड करता हूँ। सो होप यू लाइक द वीडियो, वी विल मीट इन नेक्स्ट वीडियो सून, टिल दैट गुड बाय।